एक हिरण अपने बच्चों के साथ जंगल में रहते थे। हिरण अपने बच्चे का नाम चीकू रखा था। चीकू बहुत ही सुंदर और दयालु था। एक दिन चीकू और उसकी माँ जंगल में घूमने का फैसला किया। वो दोनों जंगल में घूमने के लिए निकल पड़े। कुछ दूर जाने के बाद चीकू की नज़र एक सुंदर सा पक्षी पे पड़ा। चीकू उस पक्षी को देखते ही रह गया। इतना में चीकू की माँ चीकू से आगे निकल गई। तभी वो पक्षी चीकू से बोली, अरे मुझे किया देख रहे हो, अपने माँ के पास जाओ। ये सुनकर चीकू इधर उधर देखने लगा, परंतु उसकी माँ कहीं नहीं दिखी। ये देख चीकू रोने लगा। चीकू को रोते देख पक्षी बोली, रो क्यों रहे हो? तेरी माँ इधर ही आसपास में होंगे, तुम उसे ढूंढो। नहीं मिलेगी तो फिर मेरे पास आ जाना। इतना सुनकर चीकू वहां से अपने माँ को ढूंढने निकला, परंतु उसकी माँ कहीं नजर नहीं आई। फिर चीकू वापस उसी पक्षी के पास आ गया और बोलने लगा, मेरी माँ कहीं नहीं दिख रही है, आप मेरे माँ को ढूंढ दो। इतना सुनकर पक्षी बोली, ठीक है। ये सुनकर चीकू बहुत खुश हुआ और दोनों मिलकर ढूंढने लगे, परंतु शाम होने को था, परंतु चीकू की माँ कहीं नहीं दिखी। इससे चीकू बहुत नाराज हो गया। चीकू को नाराज देखकर पक्षी बोली, आज तुम मेरे पास रहो, कल मैं तुम्हें तुम्हारी माँ तक पहुँचा दूंगा। चीकू बहुत उदास था। उदास चीकू बोला, ठीक है। इतना बोलकर दोनों रात भर एक दूसरे से बात कर रहे थे। बात करते करते सुबह हो गई। इधर चीकू की माँ चीकू को ढूंढते ढूंढते बहुत परेशान हो चुकी थी। चीकू की माँ सोचने लगी, क्यों ना थोड़ा सा आराम कर लूं। इतना सोचकर चीकू की माँ आराम करने के लिए वहीं पहुंच गया जहां चीकू था। चीकू को देखकर चीकू की माँ बहुत खुश हुई और चीकू को वहां से लेकर जाने लगी। चीकू को जाते देख पक्षी बहुत उदास हो गया।